આ પ્રોગ્રામના પ્રાયોજક છે નીલકંઠ પતંગ હોટલ. નમસ્કાર દર્શકો, અતિથિમાં ફરી એકવાર આપનું સ્વાગત છે. અતિથિ એટલે એવો કાર્યક્રમ કે જે કાર્યક્રમમાં વિશિષ્ટ વ્યક્તિત્વ સાથે આપની મુલાકાત કરાવે છે અને તેમની સાથે વાતો કરીએ છીએ અંતરંગ. દર્શક મિત્રો, આજે એક એવા અતિથિ સાથે વાત કરવાના છે ને, એ પણ અંતરંગ વાતો કે જેમની વાણીને સાંભળવા માટે લાખો કરોડો લોકો હર હંમેશ તત્પર હોય છે. કદાચ તેમને નહીં ગમે, પરંતુ કહી શકાય કે સુમધુર શબ્દોના સ્વામી એવા રૂતમ ભરાજી અમારી સાથે સ્વાગત છે. રૂતમ ભરાજી, આપકા સ્વાગત હે. સબસે પહેલે તો કર્ણાવતી મેં અહેમદાબાદ, ક્યોંકિ આપ કર્ણાવતી બોલતે ઇસલિયે મેં ભી મુજે માલૂમ હૈ કે અગર મેં અહેમદાબાદ બોલુંગા સીધા આપ ટોકેંગે કે ઇસકો કર્ણાવતી કહીએ. કર્ણાવતી મેં આને કા પ્રયોજન વિશેષ બતાઈએગા. ભગવાન કી કથા કરને આઈ હું. ભાગવત જી કા આયોજન હૈ ઓર પુરુષોત્તમ માસ મે ગુજરાત કે બંધુઓ કે હૃદય મે એક બીજ કા રોપણ કરને આઈ હું કે વાત્સલ્ય કી જો ધારા વૃંદાવન સે પ્રવાહિત હુઈ હૈ વો ગુજરાત કો ભી સિંચિત કરે, ગુજરાત કે વંચિત બચપન કો ઓર નિરાશ્રિત માતૃશક્તિ કો ઉદ્દેશ્ય મિલે ઓર વૃદ્ધો કો આશ્રય મિલે. વાત્સલ્ય કા જો કાર્ય હૈ વો હમને વૃંદાવન સે પ્રારંભ કિયા હૈ ઓર સોચતે હૈ કે સારે દેશ કે અંદર ઇસ પ્રકલ્પ કા જો હૈ વો કાર્ય શરૂ હો, ઉસી દૃષ્ટિ સે યહાં ભાગવત જી કા આયોજન રખા હૈ. ઉસી મેં મેં વ્યાસપીઠ સે ભાગવત વાંચુંગી ઓર વ્યક્તિ કો સમષ્ટિ સે જોડને કા પ્રયત્ન કરુંગી. અરુતમજી, યહાં યહાં મેં યે યે એક સવાલ જો મેને કરીબન ઇસી પ્રોગ્રામ મેં જો ભી ધર્મ કે સાથ જુડે હુએ વિશિષ્ટ લોગ આયે ઉનસે પૂછા હૈ કે જેસે આપને કહા કે વૃદ્ધો કે લિયે નિરાશ્રિતો કે લિયે, તો ક્યા ધર્મ કા શ્રવણ હર હંમેશ હોતા હૈ? બાર બાર યહી કહા જાતા હૈ કે વૃદ્ધો કે લિયે, ઓર સંખ્યા ભી વહી દિખતી હૈ. આપકો ક્યા દિખા? ક્યા યુથ જનરેશન, યંગ જનરેશન જો હૈ ઇતની હી જુડતી હૈ, યા વો કહીં ઓર ઉલઝી હુઈ હૈ ઓર કોઈ બાતો મેં, જો કે ધર્મ કે પ્રતિ ઇતના નહીં રહેતા જીતના હોના ચાહીએ, વો સંખ્યા નહીં હોતી જીતની વૃદ્ધો કી હોતી. ક્યા યહી અનુભવ આપકો ભી હુઆ હૈ ક્યા? જ્યાદાતર એસા હી હોતા હૈ, લેકિન મેં જો ઇસ સમય મેં દેખ રહી હું, વહાં મેં તરુણો કે ભીતર ભી ધર્મ કે પ્રતિ આસ્થા કે આકર્ષણ કો દેખ રહી હું, ક્યોંકિ જો વ્યવસ્થા કા દબાવ હૈ વો કહીં ના કહીં ભીતર સે થકા રહા હૈ ઓર કહીં ના કહીં શાંતિ કે પલો કો જીને કે લિયે એક ઉત્સુકતા ઓર જિજ્ઞાસા દિખાઈ દે રહી હૈ. ઇસલિયે બહોત બડી સંખ્યા મેં તરુણ ભી ધાર્મિક જગત મેં દેખે જા રહે હૈ. ઓર જહાં તક મેં સમજતી હું, ધર્મ વો વિધા ઓર કલા હૈ જો જીના સિખાતી હૈ ઓર જિંદગી કે પ્રારંભ મેં હી ઉસકો સીખના બહોત જરૂરી હોતા હૈ. હા, જીવન કે ઉત્તરાર્ધ મેં ભી જબ ઇન્સાન થક જાતા હૈ તો વો ધર્મ કા આશ્રય લેતા હૈ, લેકિન અગર જિંદગી કે પ્રારંભ મેં હી વો મૂલ્ય હમારે સાથ હો તો જીવન બહોત ખૂબસૂરત ઓર બહોત હી શાંતિમય ઓર સાર્થક હો જાતા હૈ. તો યે જો સમય હૈ, મુજે એસા નહીં લગતા કે ઇસકે લિયે ખાલી વૃદ્ધ હી. હા, જ્યાદાતર એસા હી હોતા હૈ કે મંદિરો મેં ધાર્મિક સ્થાનો મેં વૃદ્ધ ઓર લોગો કો હી હમ દેખતે હૈ, લેકિન મુજે લગતા હૈ કે તરુણો કે ભીતર ભી બહોત બડા આકર્ષણ ધર્મ કે પ્રતિ પેદા હુઆ હૈ. આપને બતાયા કે જો કહીં અશક્ત હૈ ખાસ કરકે ઓર વૃદ્ધ, વૃદ્ધ એક એક એસી અવસ્થા હોતી હૈ કે જહાં અસમંજસ વાલી સ્થિતિ હોતી હૈ, ના ઉનકે પરિવાર વાલે જો કી એક ઓર બરસો સે યે જનરેશન ગેપ જો કી ચલા આતા હૈ, એક પીઢી હૈ વો માનતી હૈ કે શાયદ યે હમારે વિચારો કે સાથ સહમત નહીં હૈ, યા તો હમ ઇનકે વિચારો કે સાથ ચલ નહીં સકતે. એસી પીઢી ઉનકે હી ઉનકા હી ખૂન જબ ઉનકા સાથ નહીં દેતે યા તો ઉનકે વિચારો કા સાથ નહીં દેતે, ઉસ વક્ત યે હોતા હૈ કે વૃદ્ધો કે પાસ સિર્ફ મંદિર ઓર સંત વાણી કે અલાવા ઓર કોઈ ચારા નહીં હોતા. આપકો ક્યા લગતા હૈ કે ઇન વૃદ્ધો કે લિયે જિસ તરહ સે દૂસરે દેશો મેં કહીં વ્યવસ્થા કી ગઈ હૈ,
हमारी परंपरा जो धार्मिक परंपरा है, वृद्धों को मानसिक स्वस्थ रखने के लिए जो संतों के हाथ में धुरा सौंपी गई है और बरसों से संस्कार में भी यही सीखा है, कहीं ना कहीं लगता है कि वो बैलेंस नहीं हो रहा है। जैसे कि पश्चिमी देशों में ये व्यवस्था नहीं थी तो वो सरकारों ने पेंशन चालू कर दिया, हमारे पास संस्कारों की मुड़ी। कहीं लगता है कि गवर्नमेंट को भी इन वृद्धों की थोड़ी बहुत चिंता करनी चाहिए जैसे कि संतगण करते हैं। ये भी एक पक्ष हो सकता है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि वृद्ध जो है वो मजबूरी से धर्म की तरफ आकर्षित होते हैं कि उनकी उपेक्षा हो रही है इसीलिए वो मंदिर में या धार्मिक जगत में होते हैं। मुझे लगता है कि ऐसा नहीं है। वृद्धावस्था जो है विवेक से युक्त हो जाती है, क्या नित्य है क्या अनित्य है इसका विवेक जागृत हो जाता है और नित्य के प्रति जिज्ञासा और मुमुक्षा पैदा हो जाती है। इसलिए भारत का वृद्ध अपने बच्चों से उपेक्षित और अपमानित होकर धर्म की तरफ आकर्षित नहीं होता, अपितु जो प्रे है, जो जगत से भी परे परमात्मा है, उसकी उपलब्धि के लिए धर्म के जगत की तरफ या धार्मिक प्रवृत्तियों की तरफ आकर्षित होता है। जहां तक व्यवस्था की बात है, निश्चित रूप से सरकारों को सोचना चाहिए, लेकिन भारत जैसा राष्ट्र जिसने पितरों का तर्पण किया है, वो वहां के वृद्ध सरकार पर निर्भर हो जाएं, मुझे लगता है ये हमारा पतन ही होगा, उत्कर्ष नहीं होगा। रुद्र महाराज जी, एक अंगत सवाल, जैसे इस अस्खलित वाणी चलती रहती है, क्योंकि बार बार अगर सुना है, अगर 500 बार सुना है तो भी लोग सोचेंगे कि रुद्र महाराज जी आए, हमको जरूर सुनना है और प्रत्यक्ष सुनना है। कहां से अस्खलित वाणी के पीछे अगर आप क्या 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 बल क्या है ये अब मेरे हिसाब से हर हमारे व्यूअर जानना चाहेंगे कि वांचन, संस्कार, गुरु की दीक्षा क्या है ये। गुरुदेव का प्रसाद है। दूसरी बात यह है कि मैंने देश की वेदना को दिल से जिया है। जब उसको व्यक्त करती हूँ तो दिल से व्यक्त करती हूँ, वात्सल्य को जीती हूँ तो वात्सल्य को बोलती हूँ, भक्ति के भाव में डूबती हूँ तो भक्ति को बोलती हूँ। देश के प्रति अगर कोई देश का अपमान करता है तो चित्त में आक्रोश पैदा होता है तो आक्रोश को बोलती हूँ। ये कह सकती हूँ कि जो भी कहती हूँ दिल से कहती हूँ, शायद इसीलिए वो दिल पे उतर भी जाता है। वाणी को यहाँ थोड़ा विराम देना पड़ेगा क्योंकि वक्त हुआ है ब्रेक का। दर्शक मित्रों, समय थयो छे विरामनो, परंतु साध्वी रुतंबरा जी साथे वात चालू रहेशे, एक नानकडा विराम बाद। मुझे हमेशा ये बात दंश की तरह चुभती रही कि संबंध अवैध हो सकते हैं, संतानें अवैध कैसे हो सकती हैं। जब भारत की स्त्री माँ बनने पर निश्चय करती है ना, तो वो स्वजाय की नहीं होती, पराई की भी हो जाती है। अब वो समय आ गया है कि वात्सल्य सारे देश में फैले। कोई छे नंबर वन नी साथे, कोई छे सनसनी साथे। गुजरात न्यूज सत्य नी साथे। विराम बाद फरी एक बार आपनो स्वागत छे कार्यक्रम अतिथिमा। रुदंबरा जी, वात्सल्य ग्राम योजना एक ड्रीम प्रोजेक्ट मेरे हिसाब से शायद बहुत कुछ सोच के ये बनाया था, और कहीं दिल में जैसे आपने संवेदना बताई कि कहीं मुझे चोट लगती है, मैं अंदर से बोलती हूँ, रहा नहीं जाता। एक देश के प्रति एक भाव है, देश की संस्कृति के प्रति एक भाव है, और शायद वो लगाव है उसी का शायद परिणाम है वात्सल्य योजना, ग्राम योजना। क्या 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 कहना चाहेंगे और क्या है, क्या जो सोचा था उसी तरह से ये चलता है कि कहीं और भी रुकावटें आ रही है, और रुकावटें है तो आने वाले दिनों में और क्या क्या उनकी परियोजना है। वात्सल्य जो है वो जो जैसा है उसको वैसा अपनाना और उसे जैसा होना चाहिए वैसा बनाना। मुझे हमेशा ये बात दंश की तरह चुभती रही कि संबंध अवैध हो सकते हैं, संतानें अवैध कैसे हो सकती हैं। वो तो सनातन की हैं, वो तो दो जनों के प्रेम में से प्रस्फुटित एक तीसरा व्यक्तित्व है जो परमात्मा की रचना है। तो उनको अनाथ कहकर, अवैध कहकर और उनको निराश्रित कहकर बार बार कि तुम एक समाज का एक कुष्ठ की तरह हो, ये बात मुझे हमेशा अंदर से पीड़ा देती रही। क्योंकि मैं अतीत के भारत का जब दर्शन करती हूँ तो वहां सत्यकाम जावालों को देखती हूँ, घड़े में पाए गए बालक को कुंभज ऋषि बनते देखती हूँ,
आंजने कैसे अंजनी के गोद में आ गए, कैसे भगवान राम की सहचरी जानकी बन गई जो धरती पे पाई गई कन्या थी। तो मुझे हमेशा लगता रहा कि हम जिन्होंने पाषाणों में परमात्मा का दर्शन किया है वो कैसे मनुष्य के साथ ऐसा व्यवहार कर सकते हैं, क्यों बच्चे अनाथालय की दीवारों की जड़ व्यवस्था में कैद हों। और जो स्त्री जिसने बुद्धों को महावीरों को अपनी कोख में जन्म दिया है वो क्यों नारी निकेतनों की शिकार बन जाए, और जिस देश ने पितरों का तर्पण किया है उसके बूढ़े वृद्धाश्रम जाने के लिए क्यों विवश हो जाएं, ये क्या कारण है। व्यवस्था, अगर व्यवस्था का दबाव इतना है तो फिर हमारी वो संवेदना कहां गई जिस संवेदना ने पत्थरों को भी पिघलने के लिए विवश किया, जिस संवेदना ने एक बकरी के मेमने के पैर में लगे कांटे की पीड़ा को अपने दिल में जिया। क्या है, कहां से हमारी धारा जो है वो बदली और हम ऐसे जड़ता के शिकार हुए। ये बहुत सारा मेरे भीतर मंथन चिंतन चलता रहा। एक भाव निकल कर आया कि हम तीन तरह के लोगों को एक साथ एक छत के नीचे लाते हैं, बच्चों को, युवाओं को और वृद्धों को, और उनका एक भाव परिवार बनाते हैं। मैं समझती हूँ कि मैं बहुत सफल हूँ। एक बच्चे को जब एक माँ को दे देती हूँ तो माँ को बच्चा, बच्चे को माँ मिलता है, और दो वंचित एक दूसरे के पूरक बनते हैं। भाव संबंध बहुत गहरे तक दिल को छूता है। जब भारत की स्त्री माँ बनने पर निश्चय करती है ना तो वो स्वजाए की नहीं होती, पराए की भी हो जाती है, और कभी कभी पराए की रक्षा के लिए स्वजाए को मौत के सामने खड़ा कर देती है, और उदय सिंह की रक्षक बनकर पन्ना धाय की तरह हमेशा दिलों पर अंकित हो जाती है। तो मैंने ये चिंतन करते करते सोचा कि ये प्रकृति और परमात्मा ने दिया है हमको, प्यार करना, किसी की पीड़ा के साथ जुड़ के रोना और किसी की खुशी को देख के मुस्कुराना, तो क्यों ना हम जो प्रकृति ने दिया है उसका विकास करें। तो मैंने एक छोटे से कमरे में, दो तीन कमरे के घर में इस प्रयोग को किया, जिसमें मैं स्वयं शामिल हुई, और मैंने देखा कि संबंधों का और भावों का इतना बड़ा प्रभाव पड़ता है कि उस बच्चे की शक्ल में पालने वाली माँ की शक्ल उतर आती है। तो मुझे लगता है कि इससे बढ़कर और कुछ नहीं हो सकता कि आप किसी को चौराहे पे पड़े को उठा लो और उसकी बाँह पकड़ लो और उसको कहो कि बेटा तू अकेला नहीं है, सारा ब्रह्मांड तेरा है, सब तेरे हैं, क्योंकि मैं तेरे साथ खड़ा हूँ या खड़ी हूँ। इस तरह का ये जो भाव है ये तब पैदा होता है जब हम अपने बारे में सोचकर अपनों के बारे में सोचना शुरू करते हैं। मैं रुकूंगा, नाम नहीं लेना चाहूंगा किसी का भी, लेकिन कहीं लगता है कि संतों के बड़े बड़े या छोटे छोटे अलग अलग गांव कस्बे में जो आश्रम खुलते हैं, मैं शायद उनको मंडी ही कहूंगा, उनकी जगह ये इतना अच्छा प्रयोग, इतना अच्छा प्रयास और सफल प्रयास, शायद इनकी जरूरत नहीं है। कहीं संत समाज को भी, जिस तरह से अगर समाज को, आम जनता को जिस तरह से हम सीख देते कि इस रास्ते से चलना चाहिए, डू यू फील दैट कि संत समाज को भी कहीं एक मौका है अभी, और शायद ये वक्त है कि जहां उनको भी बोलना चाहिए कि बाकी आश्रमों की जगह ऐसे आश्रम भी किए जाए जो कि इस देश के जो पीड़ित लोग हैं उनको कहीं मदद रूप हो सकते हैं। निश्चित रूप से आप ठीक कहते हैं, लेकिन आश्रमों की जो व्यवस्था या परंपरा प्रारंभ हुई वो मुमुक्षुओं के लिए प्रारंभ हुई थी। आश्रम कभी भी धर्म के धंधे की जगह नहीं थी, वहाँ सारे धंधों से मुक्त होकर परमात्मा के जगत में प्रवेश करने की जगह थी। लेकिन मुझे लगता है कि संवेदना जब इतनी गहरी हो कि पाषाण में प्रतिमा में परमात्मा के स्पंदन को अनुभव किया जा सकता है तो मनुष्यता को रोते कैसे देखा जा सकता है, तो क्यों ना हम कदम उठाएं। तो फिर मैं नहीं समझती कि मैंने ये कोई नई बात की है, मैं तो अतीत की धारा में बहती हुई वात्सल्य की गंगा में स्वयं गोता लगा रही हूँ, और मुझे नहीं लगता कि मैंने किसी को दिया है, मैंने सचमुच इस प्रक्रिया में स्वयं अंतर तृप्ति को तलाशा है और पाया भी है। आने वाले समय में इस देश को बहुत जरूरत है इस बात की कि वात्सल्य ग्रामों की ऐसी श्रृंखला खड़ी हो कि अनाथालय, महिला आश्रम और वृद्ध आश्रमों की जड़ व्यवस्था से मनुष्यता मुक्ति पाए। और एक नया उदाहरण नहीं है, अगर कणव के ऋषि में शकुंतला पल सकती है तो वात्सल्य के आंगन में रिद्धियों सिद्धियों का लालन पालन क्यों नहीं हो सकता,
ये तो अतीत के भारत में होता रहा, हम कहाँ चूक गए, ये चिंतन का विषय है। प्रीतम्बरा जी, अलग अलग कौन से सेंटर में भी आप ये बिल्कुल इस एक उम्दा विचार को लेके, और क्या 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 हर्डल, मैं अगेन मेरा क्वेश्चन यही है, इतना अच्छी सोच, इतनी अच्छी सोच, इतने अच्छे विचार, क्या हर्डल्स क्या आते हैं ऐसे अच्छी सोच में? क्योंकि क्योंकि ये योजना मेरे हिसाब से अगर बात जाती है, मेरे हिसाब से इतने लाखों व्यूअर्स हमारे देखते हैं, तो लोग सामने से कहेंगे कि आइए हमारे गांव में आके रुदम्बरा जी आप शुरू कीजिए। अभी तक के प्रयासों में क्या आपको लगा कि कहां हर्डल्स कहां आए? नहीं, मुझे नहीं लगता कि कहीं कोई दिक्कत है। मैं बहुत जल्दी नहीं कर रही थी, क्योंकि अगर मैं समझ रही हूँ कि अगर जमीनें बिल्डिंगों से वात्सल्य होता तो ये बहुत आसान था, लेकिन भूमियों और बिल्डिंगों और साधनों से वात्सल्य नहीं होता। जब तक कोई एक स्त्री मातृत्व के जगत में खुद को समर्पित नहीं करती, तब तक वात्सल्य शुरू ही नहीं होता। अगर हम इसमें, मैं बहुत जल्दी करती, क्योंकि मुझे बहुत जगह से निमंत्रण था, दीदी माँ आओ, दीदी माँ आओ, लेकिन मुझे पता था कि उस जल्दीबाजी में वो अनाथालय ही होंगे, क्योंकि बिल्डिंगें वात्सल्य नहीं पैदा करती। हाँ, बिल्डिंगों में वात्सल्य रचा जाता है जब जिंदगियां समर्पित होती हैं। तो मैं आपके माध्यम से आह्वान करती हूँ सारी मातृशक्ति को कि जो भी इस उद्देश्य के साथ जुड़कर इस कार्य में अपने आप को अर्पित करें, उनके उनका समर्पण जिस दिन सही सिद्ध होगा, उस दिन वात्सल्य अपने आप निःसृत होगा। और अरण्य में भी एक ऋषि, एक उपासक, एक साधक साधन खड़े कर सकता है, क्योंकि वो खुद के लिए नहीं जी रहा होता है, समाज के लिए जी रहा होता है, तो साधन अपने आप चले आते हैं। हम अगर प्रेम का शिखर बन जाएं तो सेवा की गंगधार अपने आप बहना शुरू हो जाती है। अब वो समय आ गया है कि वात्सल्य सारे देश में फैले। मैं प्रारंभ में नहीं चाहती थी, क्योंकि मैं सोच रही थी कि इस प्रयोग को मैं सफल सिद्ध देख लूं, उसके बाद मैं आवाहन करूं समाज का। यहां फिर से एक बार रोकूंगा दर्शक मित्रों, समय थयो छे विराम नो, परंतु विराम बाद छेल्ला पार्ट मां वातो करीशु अंतरंग साधी रितंबरा जी साथे। मुझे लगता है कि मीडिया की भूमिका बहुत अच्छी है। अपनी निजता में जीना ये गौरव है, ये अंतर्तृप्ति। आदमी अगर कुत्ते को काटे तो खबर बनती है, कुत्ता आदमी को काटे तो ये कोई खबर नहीं है। मुसाफर बनी ने चालो भूमिये गुजरात मुसाफर, सोमवार रात्रि 10 कलाके मात्र गुजरात न्यूज पर। नमस्कार दर्शकों, विराम बाद फरी एक बार आपनों स्वागत है कार्यक्रम अतिथि मां। लास्ट पार्ट, मुझे मालूम है कि 2020 खेलना है। रुदम्बरा जी से बात करने का मौका भी बहुत वक्त के बाद मिला है, और हमारे व्यूअर को भी ऐसी बातें, शायद अंतरंग बातें करने का मौका भी अभी सिर्फ लास्ट 6 मिनट्स है। दीदी माँ के पास बहुत सारे लोग आते हैं, लाखों लोग आते हैं, दीदी माँ मुझे ये तकलीफ है, दीदी माँ मैं व्यथित हो जाती हूँ, दीदी माँ मुझे, मैं परेशान हो जाती हूँ। बहुत सारे के दुख दर्द दीदी माँ दूर कर देते हैं, उनके सानिध्य में रह के, उनकी वाक धारा में शायद बहने के बाद। रुदम्बरा जी कब व्यथित होते? मैं व्यथित होती हूँ जब सामर्थ्यवानों को असहाय देखती हूँ। मैं व्यथित होती हूँ जब समाज की किम कर्तव्य विमूढ़ता देखती हूँ। मैं व्यथित होती हूँ जब अपनी जमीन को छोड़ के हम परायों की तरह जीना प्रारंभ करते हैं। मैं व्यथित होती हूँ जब हम अपने रित, अपने सत्य, अपनी भूमि, अपनी मिट्टी, अपने संस्कार और अपनी इतना उच्च अध्यात्म जिसने सारी सीमाओं को तोड़ा और हमको सारे विश्व को परिवार के भाव से देखने की दृष्टि दी, हम उस दृष्टि को छोड़कर जब परायों के कचरे को अपना के गौरव करते हैं ना, तो मैं व्यथित हो जाती हूँ कि कैसे हम कोहिनूर के हीरे छोड़कर कंकड़ पत्थरों की तरफ दौड़ रहे हैं। क्योंकि अपनी जमीन, अपना आसमान, अपनी संस्कृति, अपना संस्कार, अपनी निजता में जीना ये गौरव है, ये अंतर्तृप्ति है। अपने आप को भुलाकर मखौटे लगा के जीना ये शायद स्वयं को धोखा देना है। और हम आज़ादी के लगातार इतने साल यही कर रहे हैं, ये सब देखकर व्यथित हो जाती हूँ।
मैं व्यथित हो जाती हूँ तब जब मैं देखती हूँ कि एक व्यक्ति समष्टिगत जब चिंतन में तन्मय होता है तो वो इतना विराट हो जाता है, तो वो विराट अपने उस भाव को छोड़कर क्यों क्षुद्रता में खोया हुआ है। व्यथित हो जाती हूँ जब सत्ता पर बैठे हुए लोग, साधन संपन्न लोग जो कर सकते हैं वो नहीं करते, तो लगता है कदाचित समय तो यही है, मौका तो यही है, और क्षमता भी है, सामर्थ्य भी है, तो फिर वो क्यों नहीं होता जो राष्ट्र के लिए जरूरी है। यही यही यही, यही मैं एक मौका और भी दूंगा, बीइंग अ मीडिया पर्सन फिर भी मैं आपको एक ऐसा सवाल, खुला प्लेटफॉर्म दे रहा हूं, मीडिया के बारे में स्पष्ट विचार रुदम भरा जी के क्या है? मुझे लगता है कि ये सूचना का युग है और बहुत बड़ी क्रांति हुई है मीडिया के कारण। बहुत बड़ा जो है, एक बड़ा परिवर्तन देश के अंदर मैं देख रही हूँ। बहुत सारे लोग भयभीत होते हैं कुछ भी बुरा करते समय, क्योंकि मीडिया की आंखें उसके पीछे लगी हैं। ये मुझे लगता है कि पाप करने वाले, दुराचार करने वाले अपराधी, उनको भी एक कहीं ना कहीं भय है कि कोई आंख मुझे देख तो नहीं रही। हाँ, ये बात सच है कि अगर सूचना के तंत्र की इस क्रांति में, सूचना के इस युग में वो भी चर्चा हो जो सृजन की है, मात्र विध्वंस की नहीं, तो निश्चित रूप से ये जो मीडिया का युग है ये बहुत बड़ी क्रांति ला सकता है। मुझे लगता है कि कोई स्खलित होता है तो ये खबर तो बनती है, बननी ही चाहिए, लेकिन कोई उत्कर्ष के शिखरों को छू रहा है, अगर टेस्ट ऐसा डेवलप करे मीडिया, तो भारत का जो है सोच बदल जाएगी और जो गिरती हुई आशाएं हैं वो जगना शुरू कर देंगी। कई बार ऐसा होता है, मुझे लगता है कि मीडिया की भूमिका बहुत अच्छी है, कहीं किसी ने भगवा वेश में गड़बड़ कर दी, हाँ ये महीनों तक बात छाई रहती है, लेकिन कोई पैरों में बिवाइयां फटे भगवा वस्त्रधारी वर्षों से मनुष्यता के लिए कुछ कर रहा है, वो चर्चा का विषय क्यों नहीं बनता। हाँ, मुझे मालूम है कि मीडिया का चलन ये भी है कि आदमी अगर कुत्ते को काटे तो खबर बनती है, कुत्ता आदमी को काटे तो ये कोई खबर नहीं है, लेकिन अगर मीडिया चाहे तो बहुत बड़ा वातावरण इस देश के अंदर निर्मित हो सकता है। सृजन की चर्चा भी होनी चाहिए। खोटे सिक्के तभी चलते हैं जब सच्चे और असली सिक्के होते हैं, इसलिए हमेशा खोटे सिक्कों की बात सुनना कभी कभी व्यथित कर देता है। अभी रोकना पड़ेगा, अभी तक मैंने नहीं रोका था कोई जवाब, यहाँ रोक रहा हूँ। रुदम भरा जी को एक्सट्रीमिस्ट कहा जाता है, अंतिम वादी विचारधारा वाले हैं रुदम भरा जी, कितनी सच्चाई है? दिल से मुझे बहुत स्पष्ट विचार चाहिए, क्या कई ख्यालों में आप अंतिमवादी हैं? अंतिमवादी का अर्थ नहीं समझी, दोबारा बताएंगे? मतलब अंतिमवादी यानी ये करना है तो ये होना ही चाहिए, कॉम्प्रोमाइज की कोई जगह ही नहीं होती है। नहीं, मुझे लगता है कि मैं जहाँ तक व्यक्तिगत संबंधों की बात है, मुझे लगता है जिंदगी एक समझौता है, लेकिन जहाँ तक लक्ष्यों की बात है, मुझे लगता है संकल्प में अगर कोई दूसरा विकल्प होगा तो हम कभी सफलता की सिद्धि के द्वार पर खड़े ही नहीं हो सकते। इसलिए संकल्प वह कल्प वृक्ष है जिसके नीचे बैठ के हर इच्छा पूरी होती है, और संकल्प जब किया जाए तो विकल्प के लिए उसमें कोई जगह नहीं होनी चाहिए। ये बात है लक्ष्य और उद्देश्यों को लेकर। जैसे मेरे राष्ट्र की अखंडता, मेरे राष्ट्र का भाईचारा, मेरे राष्ट्र की समृद्धि और शांति, ये संकल्प होना चाहिए, इसके साथ विकल्प के लिए कोई जगह नहीं होनी चाहिए। और जहां तक व्यक्तिगत संबंधों की बात है, क्षमाशीलता हमारी बहुत बड़ी, बहुत बड़ा आधार है हमारा, हमारे रिश्तों को जीवित रखने का, दूसरों के दुर्गुणों को भूलकर उसके सद्गुणों का दर्शन करने का। मैं नहीं समझ रही कि आप मुझे किस दृष्टि से ये विषय कह रहे हैं, लेकिन जहां तक संकल्प सिद्धि की बात है मैं उसमें दृढ़ हूं, लेकिन जहां तक अपने आप को भी, अपने मान और अपने प्राणों को भी खोकर चार कदम आगे बढ़कर कुछ अच्छा करने की बात है, तो मैं वहां बहुत समझौते कर सकती हूं। अगर रुदम भरा जी से टॉक शो चालू है, अतिथि प्रोग्राम हो या कोई भी हो, और अगर राम जन्मभूमि की बात मैं ना कहूं तो मेरे हिसाब से बहुत सारे व्यूअर्स, क्योंकि आपके ख्यालात उसके बारे में बहुत ही स्पष्ट है, कहीं लगता है, मेरा सीधा सवाल है कि आपको लगता है कि जो मूवमेंट, जो टारगेट, जो लक्ष्य लेके शुरू किया था, आपने बताया कि लक्ष्य जो अगर डिसाइड किया है तो उसमें कहीं कॉम्प्रोमाइज नहीं होना चाहिए, आपको लगता है कहीं ढीलापन आ गया मूवमेंट में?
राम जन्मभूमि का आंदोलन जो है वो राजनीति का शिकार हुआ। जिन्होंने राम जन्मभूमि के उस आंदोलन में भाग लिया वो कहीं ना कहीं एक समय ऐसा आया जब उनको अपनी प्रतिबद्धता बहुत दृढ़ता के साथ व्यक्त करनी चाहिए थी, वहाँ वो उनका वैवश्य, वहाँ उनका असहायता या उनकी उपेक्षा का दर्शन हुआ। लेकिन जहाँ तक राम मंदिर की बात है, मैं उस मूवमेंट के साथ जुड़ी हूँ, आज भी जुड़ी हूँ, क्योंकि हम सारे देश के अंदर अपराजित पौरुष के भाव का दर्शन करना चाहते हैं। राम भारत की अस्मिता है, राम भारत की करुणा है, राम भारत की वो भावदशा है जो हमें शबरियों के द्वार तक पहुंचाती है, अहल्या के उद्धार की तरफ हमें प्रेरित करती है और जटायु को पिता की तरह अंत्येष्टि करने का भाव जगाती है। धोबियों के और असहायों के और शबरियों के राम वो बनने के लिए चित्त में भाव जागता है। इसलिए हम राजमहलों में भी होते हैं तो कहीं ना कहीं बनवासी राम हमारे हृदय में विचरण कर रहे होते हैं। खाली राम मंदिर नहीं, उसके पीछे पूरे भारत के भाव दशा को राममय करना, अपराजित भाव से ओतप्रोत करना, जहां तक मेरी दृष्टि है, राम मंदिर का संस्थापन और उसके साथ राम का वह आदर्श भारतीयों के हृदय में स्थापित हो, ये लक्ष्य है। बाकी तो आप जानते हो कि राम जी करा रहे हैं, राम जी का काम है, राम जी के काम में काहे का भी राम है। जिंदा रहे तो जग जीवन ललाम है, मर भी गए तो रहने को स्वर्ग धाम है। हमको तो काम बस राम जी के काम से, और राम जी का मंदिर बनेगा धूमधाम से, ये लक्ष्य, ये उद्देश्य सारे भारतीयों का है, जिसमें हिंदू, मुस्लिम और ईसाई, पारसी, जैन और बौद्ध और सिख और जितने भी संप्रदाय हैं, क्योंकि राम किसी एक के नहीं है, राम वैश्विक हैं, राम विश्व के हैं, राम मनुष्यता के हैं, और मनुष्यता को राम ही पाथे दे सकते हैं, इसलिए राम मंदिर तो होना ही चाहिए। धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया रुतम बरा जी। दर्शक मित्रों, खास मुलाकात साध्वी रुतम बरा जी साथ है। फरी मिलीशु नेक्स्ट एपिसोड में एक नवा अतिथि साथ है। त्यां सुधी रहेजो, आपसे नमस्कार, थैंक यू वेरी मच। We'll be right back.